સુરત ટ્રાફિક પોલીસની વધુ એક બેદરકારી શહેરના પૂર્ણાગ વિસ્તારની ઘટના એક્ટિવા ચાલકનું એક્ટિવા ઘરે છતાં મેમો આવ્યો ઘરે બેઠા બેઠા ત્રણ ઓનલાઈન મેમા આવતા ફરિયાદી ચિંતામાં મુકાયા ફરિયાદી વજારામભાઈનું એક્ટિવા ઘરે હોવા છતાં બીજા કોઈ એક્ટિવાનો મેમો તેમના ઘરે પહોંચ્યો સુરત પોલીસમાં અરજી કરી છતાં કોઈ નિકાલ નહીં આવતા અંતે તેમણે રોષ ઠાલવ્યો ट्राफिक पोलिस नहीं कोई निकाल नहीं पोलिस तपास करे तो मेहमानी भाई। भाई, मेरे अभी तक तीन मेमो आए और मैं घर पे बैठा था तो मेरे पास मेमो आए थे तो मैंने देखा कि दूर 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 दिन पहले तो मैं घर पे था और अभी घर पे था तो मैं क्या कैसे आया फिर मेरे ने जहाँ से गाड़ी लाई मैं दोस्त को फ़ोन किया दोस्त ने वो आटी वाले को फ़ोन किया फिर मैंने दोस्त को बोला तू फ़ोटो मंगा तो उसने फिर वो आटी वाले से बात करके फोटो मंगाए और फोटो मंगाए मेरे को दोस्त ने बोला कि ये तू कोई जान पहचान वाला है कोई सगा संबंधी वाला कोई लेकर गया एक्टिवा तो मैंने बोला मैं नहीं ये तो कोई मेरा हमारा कोई सगे संबंधी वाला कोई है ही नहीं है वो एक्टिवा तो मेरे घर पर पड़ी है फिर जाके मालूम पड़ा कि कोई मेरा एक्टिवा कोई का नंबर कोई सेम कोई यूज कर रहा है फिर मेरे को मालूम पड़ा कि मेरे एक्टिवा एक्टिवा का नंबर कोई दूसरा आदमी गलत यूज कर रहा है तो इसको लेकर कोई अर्जी वगैरह अर्जी मैंने दिया था पे दिया कैसे दिया क्या कुछ बोले हाँ वो बोलेंगे कि वाले उनको पकड़ेंगे बोलेंगे उनको पकड़ेंगे दो महीने डेढ़ महीने पहले कुछ मैंने कंप्लेन दिया था बोले उनको पकड़ेंगे पकड़ेंगे अभी तक उसका हल निकला नहीं है